नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। बात करते हैं केवीएस द्वारा एलडीसी एग्जामिनेशंस के बारे में। जैसा कि रिटन टेस्ट के प्रोसेस चालू है और रिटन टेस्ट के बारे में भी हमने कट ऑफ वगैरह अभी आपसे शेयर की है। तो आगे बात करते हैं, जो नेक्स्ट प्रोसेस है वो है टाइपिंग टेस्ट से रिलेटेड और एफिशिएंसी टेस्ट से रिलेटेड। पहले बात करते हैं टाइपिंग टेस्ट के बारे में। नेक्स्ट वीडियो में हम आपको क्लियरली बताएंगे कि एफिशिएंसी टेस्ट में किस प्रकार के क्वेश्चंस आते हैं और किस तरह का प्रोसेस होता है, कैसे अटेंड करने हैं, क्या ऑथराइज वे होता है उनको अटेंड करने का। इस प्रकार की सारी इन्फॉर्मेशन हम आपसे शेयर करेंगे। अब बात करते हैं टाइपिंग टेस्ट के बारे में। मेनली देखिए, टाइपिंग टेस्ट में आपको दो चीज़ें मैटर करती है, एक तो आपकी स्पीड और दूसरा कीबोर्ड। तो पहले बात करते हैं कीबोर्ड के बारे में। कीबोर्ड ज़्यादातर एग्जामिनेशन जो भी देखे गए हैं, रिसेंटली जो भी एग्जामिनेशन हुए हैं, उनमें जो कीबोर्ड प्रीफर किया जा रहा है वो है KB216 जो डेल का है। उस पर अगर यदि आप प्रैक्टिस करते हैं तो उसका प्रोसीजर ऐसा होता है कि वो लैपटॉप की जो कीज़ होती हैं उन्हीं की तरह मिलता जुलता होता है। की भी काफ़ी वाइडली स्प्रेड होती हैं और इजीली टाइपिंग में इजीली यूटिलाइज होती हैं। अगर आप उस पर प्रैक्टिस करते हैं तो काफ़ी अच्छा है। दूसरे कीबोर्ड्स पे भी प्रैक्टिस करते रहें, मतलब अपने आप को फ्लुएंट बनाएं, ताकि अगर एग्जामिनेशन सेंटर पर आपको किसी प्रकार का कीबोर्ड दिया जाए तो आपको उस पर स्पीड बनाने में परेशानी ना हो। अब बात करते हैं स्पीड के बारे में। मिनिमम 30 स्पीड होनी चाहिए और 35 स्पीड जो बता रखी है वो होनी चाहिए। उसके लिए आप प्रैक्टिस रोज़ कर सकते हैं, आधा घंटा सुबह आधा घंटा शाम, दोनों सब्जेक्ट्स में जो स्पीड मांगी गई उसके अनुसार करें। ज़्यादातर लोगों में ये टेंशन होती है कि हिंदी की कीज़ ज़्यादा टिपिकल आती है, बट ऐसा कुछ नहीं है। हिंदी में फिर आपको स्पीड भी 30 ही मेंटेन करनी होती है, इसलिए आप जैसे भी स्पीड बना रहे हैं उसे मेंटेन करने की कोशिश करें। एक्यूरेसी पर ज़्यादा ध्यान दें। अगर आपकी एक्यूरेसी कम है तो आपकी जो नेट स्पीड है वो ग्रॉस स्पीड की बजाय काफ़ी कम हो जाती है। तो यदि आपको टाइपिंग टेस्ट सक्सीड करना है तो आप एक तो KB216 पर प्रैक्टिस ज़्यादा करें और दूसरा अपनी एक्यूरेसी पर फोकस करें। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। बात करते हैं केवीएस द्वारा एलडीसी एग्जामिनेशंस के बारे में। जैसा कि रिटन टेस्ट के प्रोसेस चालू है और रिटन टेस्ट के बारे में भी हमने कट ऑफ